Here's a line-by-line explanation of Ruskin Bond's poem, Cherry Tree, in Hindi. 8 years have passed since I placed my cherry seed in the grass. 8 साल बीत गए हैं जब मैंने चेरी का बीज घास में लगाया था, क्योंकि 8 साल पहले चेरी का बीज बोने की बात याद आ रही है. Must have a tree of my own, I said, and watered it once and went to bed. मुझे अपना एक पेड़ चाहिए, मैंने कहा, और उसे एक बार पानी दिया और फिर सो गया. कवि ने सोचा कि उन्हें खुद का एक पेड़ होना चाहिए, इसलिए उन्होंने बीज को पानी दिया और फिर उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया. And forgot. But cherries have a way of growing, though no one's caring very much or knowing. और भूल गया, लेकिन चेरी के पेड़ अपनी तरह से उगते हैं, भले ही कोई उनकी देखभाल करे या ध्यान न दे. कभी इसे भूल गए या लेकिन चेरी के पेड़ बिना किसी ध्यान या देखभाल के भी उगते रहते हैं. And suddenly that summer near the end of May, I found a tree had come to stay. और अचानक उस गर्मी में, मई के अंत में, मैंने पाया कि एक पेड़ उगाया है. मई के अंत में कवि को देखकर आश्चर्य हुआ कि चेरी का पेड़ उग चुका है और स्थायी रूप से बढ़ रहा है. It was very small, 5 months child, lost in the tall grass, running wild. ये बहुत छोटा था, 5 महीने का बच्चा ऊंची घास में खो गया था और जंगली रूप में बढ़ रहा था. चेरी का पेड़ अभी छोटा था और घास के बीच छुपा हुआ था, जैसे एक जंगली पौधा. Goats ate the leaves, the grass cutters scythe, split it apart, and a monsoon blight shriveled the slender stem. बकरियों ने पत्तियां खा ली, घास काटने वाले की दरांती ने इसे काट दिया और मानसून की बीमारी ने पतले तने को सुखा दिया. चेरी के पेड़ को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, जैसे कि बकरियों द्वारा पत्तियां खाना, दरांती से कट जाना और मानसून के कारण तना सूख जाना. Even so, next spring I watched 3 new shoots grow. फिर भी अगले वसंत में मैंने 3 नई टहनियों को उगते देखा. इन सब कठिनाइयों के बावजूद अगले वसंत में पेड़ में नई टहनियां उग आई. The young tree struggle, upward thrust, its arms in a fresh lust for light and air and sun. युवा पेड़ ने संघर्ष किया, ऊपर की ओर धक्का दिया, अपनी शाखाओं को फैलाया रोशनी, हवा और सूरज के लिए. फिर अपने अस्तित्व के लिए संघर्ष किया और जीवन की नई ऊर्जा के साथ ऊपर की ओर बढ़ने लगा. I could only wait as one who watches wandering while time and the rain made a miracle from green growing pain. मैं केवल इंतजार कर सकता था, जैसे कोई देख रहा हो, सोचते हुए समय और बारिश ने इस हरे रंग के बढ़ने के दर्द से एक चमत्कार किया. कभी बस देख सकते थे कि समय और बारिश ने पेड़ को चमत्कारिक रूप से जीवित रखा और बड़ा किया. I went away next year, spent a season in Kashmir, came back thinner, rather poor, but richer by a cherry tree at my door. अगले साल मैं चला गया, कश्मीर में एक मौसम बिताया, पतला होकर वापस आया, थोड़ा गरीब, लेकिन मेरे दरवाजे पर चेरी के पेड़ से समृद्ध. कवि अगले साल कश्मीर गए और जब वापस आए तो उन्होंने देखा कि चेरी का पेड़ बढ़ चुका था और यह उनके लिए बहुत मूल्यवान था. 6 feet high, my own dark cherry, and I could scarcely believe it. A berry. 6 फीट ऊंचा मेरा चेरी का पेड़, और मुझे विश्वास नहीं हो रहा था, एक बेरी. अब चेरी का पेड़ 6 फीट ऊंचा हो गया था और उस पर एक चेरी का फल लग गया था, जिसे देखकर कवि आश्चर्यचकित. Ripened and jeweled in the sun, hung from a branch, just one. धूप में पकी हुई और रत्न जैसी चमकती हुई एक शाखा से लटक रही थी. बस एक ही बेरी लगी थी जो सूरज की रोशनी में चमक रही थी. And next year there were blossoms small, pink, fragile, quick to fall. और अगले साल छोटे फूल आए, गुलाबी नाजुक, जल्दी गिरने वाले. अगले साल पेड़ पर छोटे गुलाबी फूल आए जो नाजुक थे और जल्दी गिर जाते थे. At dusk I often heard the thrush sing in the cherry boughs and brush of wings above my head. सांझ के समय मैं अक्सर थ्रश पक्षी को चेरी की शाखाओं में गाते हुए सुनता था और पंखों की आवाज मेरे सिर के ऊपर से आती थी. शाम को कवि को पक्षियों की गूंज और उनके पंखों की आवाज सुनाई देती थी जो पेड़ की शाखाओं के आसपास उड़ते थे. And next year came a rose pink fruit, as cherries have a way of growing, slowly developing, and no one's caring very much or knowing. और अगले साल एक गुलाबी चेरी का फल आया. चेरी धीरे धीरे बढ़ती है और विकसित होती है, चाहे कोई उसकी ज्यादा परवाह न करे. अगले साल पेड़ पर गुलाबी का फल का. चेरी के पेड़ का विकास धीरे धीरे होता है, चाहे कोई उसकी देखभाल करे या न करे. इस कविता में
कवि बताता है कि कैसे उन्होंने एक चेरी का बीज बोया और समय के साथ वह बीज एक पेड़ में बदल गया। कवि ने चेरी के पेड़ की धीमी परंतु निश्चित वृद्धि को देखा, यहाँ तक कि जब उस पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। पेड़ ने प्राकृतिक बाधाओं का सामना किया, लेकिन फिर भी उसने विकास किया और अंततः फल दिया। ये कविता धैर्य, प्रकृति की शक्ति और जीवन की छोटी छोटी खुशियों की सराहना के बारे में है।